दोस्तों कंप्यूटर ऑन करते ही आपका कंप्यूटर आपका नाम ले और नाम लेकर के स्वागत करे तो कैसा लगे आप लोगों को। तो भैया बस इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने जा रहा हूँ कि कंप्यूटर जैसे ही आप ऑन करेंगे तो कंप्यूटर को ऑन करते ही आपका कंप्यूटर आपका नाम लेगा और आपका स्वागत करेगा। अब कैसा आपको लगता है वो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि जब कंप्यूटर आपका नाम लेकर के स्वागत कर रहा है तो चलिए कैसे आपको क्या करना है इसको आप ध्यान से देखिएगा और हो सके तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और वैसे भी मैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरे 1000 सब्सक्राइबर पूरे करवाए। आप लोगों के सहयोग के बिना मैं कुछ भी नहीं हूं। तो इसी तरह से आप लोग अपना सहयोग मुझ पर बनाए रहें, वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें और कमेंट करते रहें। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप कंप्यूटर में नोटपैड प्रोग्राम को ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर नोटपैड प्रोग्राम को ओपन कर लेता हूँ। अब जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने नोटपैड प्रोग्राम ओपन कर लिया है। इसको ओपन करने के बाद जो मैं लिख रहा हूँ इसमें आपको वो बहुत ही ध्यान से देखते रहना है और उसको लिखना है। तो किस तरह से लिखना है देखिए, डी आपको कैपिटल लेटर में बनाना है, DIM, ठीक है। डिम स्पेस इस स्पीक्स, डिम स्पीक्स कामा स्पेस स्पीच। आप फ्रेंड देखते जाइए, DIM डिम SPEAKS स्पीक्स कामा स्पेस स्पीच। उसके बाद में आपको एंटर दबा देना है, दूसरी लाइन में आना है और फिर से लिखना है स्पीक्स SPEAKS इक्वल टू और इन्वर्टेड कामा आपको लगाना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि जब आप इन्वर्टेड कामा लगा देते हैं उसके बाद में आपको वो लिखना है जो आप चाहते हैं कि आपका कंप्यूटर ऑन होते समय बोले। तो यहाँ पर मैं तो लिख रहा हूँ वेलकम टू यू, वेलकम टू यू। और उसके बाद में मान लीजिए मैं यहाँ पर कामा लगा देता हूँ और कामा लगाने के बाद स्पेस दे देता हूँ, कामा लगा देता हूँ और कामा के बाद स्पेस देता हूँ और अपना नाम लिख देता हूँ, ठीक है। तो आप जो भी आप चाहें वो आप लिख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर फिर से मैं इन्वर्टेड कामा लगा देता हूँ। तो फ्रेंड्स आपको बस ध्यान इतना देना है, जो भी मैं इसमें लिख रहा हूँ सेम टू सेम आपको वही लिखना है। बस इस इन्वर्टेड कामा के अंदर जो इतना लिखा हुआ है बस इतनी जो चीज़ है इसको आप जो भी चाहें वो चेंज करके लिख सकते हैं। जैसा आप चाहें अपना नाम लिख सकते हैं, अपनी दुकान का नाम लिख सकते हैं, जो भी चाहें यहाँ पर आप लिख सकते हैं। और कंप्यूटर जब ऑन होगा तो यही बोलेगा। इसके बाद में फिर हम क्लिक करते हैं इंटर। तो हम तीसरी लाइन में आते हैं और फिर लिखते हैं, आप देख लीजिए यस हम बड़ा बनाएंगे कैपिटल लेटर में यस, सेट स्पीच इक्वल टू क्रिएट CREATE ऑब्जेक्ट। हमें यहाँ पर स्पेस नहीं देना है, क्रिएट और ऑब्जेक्ट के बीच में स्पेस नहीं देना है। और ऑब्जेक्ट के बाद में हम लगाएंगे यहाँ पर ब्रैकेट, ठीक है। ब्रैकेट के बाद में लगाएंगे इन्वर्टेड कामा और फिर लिखेंगे शॉपी डॉट SP वॉइस SPVOICE, ठीक है। और इन्वर्टेड कामा को बंद कर देंगे और साथ ही साथ ब्रैकेट को भी बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं SET सेट स्पीच इक्वल टू क्रिएट CREATE, ठीक है। क्रिएट और ऑब्जेक्ट का O आपको कैपिटल बनाना है और क्रिएट का C आपको कैपिटल बनाना है। इतना लिखने के बाद आप फिर से इंटर दबाएंगे और आपको आना है चौथी लाइन में। चौथी लाइन में आने के बाद आपको यस छोटा बनाना है, लिखना है स्पीच SPEECH पॉइंट। अब आपको यस बड़ा बनाना है, यस स्पीक लिखना है, स्पीक SPEAK स्पेस SPEAKS। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको इतना लिखना है जो मैंने लिखा है टोटल ये, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है DIM डिम, ठीक है,
dim स्पीक्स कॉमा स्पेस स्पीच, और उसके बाद में आते हैं दूसरी लाइन में लिखना है स्पीक्स इक्वल टू इन्वर्टेड कामा, और फिर उसके बाद में आपको लिखना है वो वर्ड जो आप चाहते हैं कि कंप्यूटर ऑन होते समय बोले। तो जितना जो कुछ है वो आप इस इन्वर्टेड कामा के अंदर लिख सकते हैं, जितना मैंने इस समय पर मार्क किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद में आपको तीसरी लाइन में लिखना है सेट स्पेस स्पीच इक्वल टू क्रिएट ऑब्जेक्ट ब्रैकेट इन्वर्टेड कामा शॉपी डॉट एसपी वॉइस इन्वर्टेड कामा और ब्रैकेट बंद कर देना, ठीक है। उसके बाद में आप चौथी लाइन में आते हैं, लिखा हुआ स्पीच, यहाँ पे चौथी लाइन में देखिए स्पीच डॉट स्पीक स्पेस स्पीक्स। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको इतना लिखना है। इतना लिखने के बाद आप सिंपली इसको फाइल को क्या करिए, आप यहाँ पर सेव कर लीजिएगा, ठीक है। कंट्रोल एस दबाएंगे, हम इस फाइल को सेव कर लेते हैं। अब आपको ये फाइल किस नाम से सेव करनी है भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको ये फाइल सेव करनी है WELCOME यानी कि वेलकम डॉट VBS, देख सकते हैं वेलकम डॉट VBS, इस नाम से आपको सेव कर देनी है इसको। और इसको हम डेस्कटॉप पर ही सेव कर देते हैं, ठीक है। जी हाँ, इसके बाद में हम क्लिक कर देते हैं सेव पर। तो ये हमारी जो फाइल है, ये हमारी फाइल डेस्कटॉप पर सेव हो चुकी है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारी फाइल जो है, ये फाइल हमारी आ चुकी है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इस फाइल को यहाँ से हम करते हैं कॉपी, राइट क्लिक करेंगे, लिखा हुआ है कॉपी, ठीक है। अब इसको हमने कॉपी कर लिया है। अब इसे हमें पेस्ट कहाँ पे करना है, ये चीज़ आप बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। हालांकि मैं जो भी बता रहा हूँ वीडियो में, जो अभी मैंने लिखा हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जितना जो कुछ ये लिखा हुआ है ये आपको पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन में बिल्कुल इसी तरह से लिखा हुआ मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन से इसको कॉपी भी कर लें, और जहाँ पर आप जो अपने कंप्यूटर में फाइल बनाएं तो वहाँ पर आप इसको पेस्ट कर लें, और इस जो वेलकम नोट है इसको आप चेंज कर लें, ठीक है। तो इस तरह से आप ज़्यादा मेहनत न किए बिना मेहनत के ही आप इसको आसानी से बना सकते हैं। अब हमने इस फाइल को क्या कर लिया, यहाँ से कर लिया कॉपी। अब इसको जहाँ में पेस्ट करना है, चलते हैं वहाँ पर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, हमें क्या करना है कि हम कंप्यूटर को ओपन करेंगे, ठीक है। माई कंप्यूटर को ओपन करेंगे। अब फ्रेंड्स, आप फिर से एक बार मैं बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। हालांकि प्रोसेस भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताया है, लेकिन आप वीडियो में एक बार देख लें किस तरह से करना है। देखिए, माई कंप्यूटर को आप ओपन करेंगे। माई कंप्यूटर को ओपन करने के बाद आप सी ड्राइव को ओपन करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, सी ड्राइव को ओपन करेंगे। सी ड्राइव को ओपन करने के बाद आपको क्लिक करना है यूजर्स पे, ठीक है। आप यूजर्स पे क्लिक करें। यूजर्स पे क्लिक करने के बाद आपका जो भी यूजर का नाम है, हो सकता है यहाँ पर आपका नाम लिखा हुआ हो, जो भी नाम है उस नाम पर आप क्लिक करें। नाम पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आएगा ऐप डाटा। तो यहाँ पर तो फिलहाल आपके कंप्यूटर में ऐप डाटा नहीं आ रहा होगा, ना तो मेरे में आ रहा है। तो आपको क्या करना है, आप क्लिक करेंगे ऑर्गेनाइज पे। ये फ्रेंड्स, यहाँ देखिए आप लिखा हुआ है ऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइज पे आप क्लिक करेंगे, नीचे लिखा हुआ है फोल्डर एंड सर्च ऑप्शन, इस बॉक्स पे क्लिक करना है। उसके बाद में ऊपर लिखा है जनरल, फिर लिखा है व्यू। यहाँ व्यू पे क्लिक करें तो कुछ जो ऑप्शन है इस तरह से चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है फाइल्स एंड फोल्डर, और दूसरा ऑप्शन है हिडन फाइल्स एंड फोल्डर्स। तो लिखा है डोंट शो हिडन फाइल, नीचे है शो हिडन फाइल। तो इस पर आप क्लिक कर दिए, शो हिडन फाइल फोल्डर एंड ड्राइव्स, और उसके बाद अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने के बाद ओके कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आप देख लीजिए लिख करके आ गया ऐप डाटा। अब इस ऐप डाटा को आप ओपन कर लीजिए। उसके बाद में 3 ऑप्शन आ गए, लोकल, और रोमिंग। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है रोमिंग पे, ठीक है। रोमिंग पे क्लिक करने के बाद कई सारे ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे, लेकिन आपको इनमें से क्लिक करना है माइक्रोसॉफ्ट पर। तो यहाँ हम नीचे आते हैं, देखिए ये लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट। अब माइक्रोसॉफ्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी कई सारे ऑप्शन आएंगे, लेकिन आपको इनमें क्लिक करना है विंडोज़ पे, ठीक है। फ्रेंड्स, आप कंफ्यूज ना हो, मैंने पूरा तरीका जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ भी देख सकते हैं, लेकिन आप एक बार समझ लीजिए कि किस तरह से करना है। विंडोज़ पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना स्टार्ट मेनू पे, ठीक है। ये लिखा है स्टार्ट मेनू। स्टार्ट मेनू पर क्लिक किया तो उसके बाद में फिर से एक ही ऑप्शन आ रहा है प्रोग्राम्स, तो इसी पर हमें क्लिक करना है। और उसके बाद में ऑप्शन आ रहा है स्टार्टअप। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ है दिस फोल्डर इज एम्प्टी। तो हमें यहाँ पर राइट क्लिक करना है माउस का, और ये ऑप्शन आ गया पेस्ट। तो इसे हमें यहाँ पर पेस्ट कर देना है फाइल को। ये देखिए हमारी वेलकम फाइल जो है वो यहाँ पर पेस्ट हो चुकी है। दोस्तों, यहाँ पर जब हमारी फाइल कॉपी हो जाती है उसके बाद में हम यहाँ से धीरे धीरे
स्टेप बाय स्टेप बैक होते चले जाएंगे। जिस तरह से हम इसमें इंटर होते आए थे इस तरह से हम स्लो 1 बाय 1 बैक होते चले आएंगे। और बैक में आने के बाद यहाँ से हम इसको सीधा कट कर देंगे। ठीक है, कट करने के बाद हम एक सेटिंग और बाकी रह गई जो मैं आपको बता देता हूँ, वो सेटिंग आप जरूर कर लीजिएगा। आप स्टार्ट मेनू में आएंगे और आपको यहाँ पे मिलेगा कंट्रोल पैनल, या सीधा कहिए कि आप कंट्रोल पैनल में आएंगे। ठीक है, और उसके बाद में यहाँ से जो कैटेगरी आपके सिस्टम में इस तरह से आ रहे होंगे ऑप्शन, तो आपको क्लिक करना है कैटेगरी पे और उसके बाद में क्लिक करना है स्मॉल आइकन। स्मॉल आइकन पर क्लिक करेंगे तो इस यहाँ पर आप सर्च करेंगे, देखिए ये लिखा हुआ है साउंड, आपको साउंड पे क्लिक करना है और फिर यहाँ आना है लिखा हुआ है साउंड्स। साउंड्स पर क्लिक करने के बाद जो साउंड स्कीम है इसमें लिखा हुआ होगा विंडोज डिफ़ॉल्ट, तो इसमें से आप कहीं ना कहीं पे लिखा होगा नो साउंड। जी हाँ, ये लिखा है नो साउंड। इसको क्लिक करने के बाद आप क्लिक कर दीजिए अप्लाई पर और ओके कर दीजिएगा। ठीक है, तो अब आपके सिस्टम पर जो ऑन करते समय जो एक आफ्टरनून की रिंगटोन बजती है वो बंद हो जाएगी। ठीक है, और जो आपने इसमें सेव किया है एज ए मैसेज वही ऑन होते समय आपको वेलकम मैसेज सुनाया जाएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि आपके सिस्टम में वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। एक बार मैं आप लोगों का फिर से धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने मुझे इतना सपोर्ट किया कि मेरे 1000 सब्सक्राइबर पूरे हुए। इस बात के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी है, समझ में आई है, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।